This meeting is being recorded. This is perfectly all right. Next, Arshpreet, just repeat the same things. Arshpreet, raise your hand switches so that I can unmute you. Otherwise, I have to search for your name. Thank you. Now you can unmute. AB and CD are two chords given with center O. Just a moment. And you are to rectify. AB and CD are two chords given nahi denge. These are intersecting chords. Okay, so intersecting words aapne jarur lena hai. Okay, yes. Intersecting at point P. And we are given that it diameter is passing through the intersection point of the two chords. RS is the diameter given. And angle APS and CPS are given equal. APS तो बेटे ये वाला एंगल हो जाएगा. Yes ma'am, DPS. Yeah, it's DPS and BPS. DPS is equal to BPS. Very good. Okay, Daljeet, unmute yourself. Given बताइए बेटे. In between you can write down. I'm not going to write it. Daljeet, you can unmute yourself, bache. Yes. Just a moment. मैंने आपको फिर से mute कर दिया. Wait. Yes. Yes, ma'am. In a circle with center P, AB and CD are two chords which intersect at point P. RS is a diameter which passes through point P such that angle 1 equal to angle 2. Very good. So I guess he given ab aapko clear hai. Okay, Dhiren. One last time I'm asking this. Dhiren, raise your hand, bache, so that I can unmute. Yes, this is the last time. I hope ki aap logon ne ab tak likh liya hoga. Yes, bache, given bataiye. Given a circle with center O and two intersecting chords such that AB and such that AB and CD intersect at point P and diameter RS intersects at point P. And we are given that angle 1 equals to angle 2. Yes, very good. So these are all given. Chords AB and CD intersecting at P. Sabse pehle aap circle mention karoge. Circle with center O. Then second point, chords AB and CD intersecting at P. Then third point, diameter RS passes through P such that angle 1 is equal to angle 2. Ya aap angle 1 equal to angle 2 ka fourth point bhi bana sakte ho. That is your wish. जैसे मर्जी आप ले लो. गिवन में एज सच कोई बेसिक रूल नहीं है. आप अपनी मर्जी से अपनी लैंग्वेज में कुछ भी लिख सकते हो. एंड टू प्रूव, क्या प्रूव करना है अब हमें? व्हाट वी आर टू प्रूव? यस अर्शप्रीत. एबी इक्वल्स टू सीडी. यस, एबी इज इक्वल टू सीडी. ये हमें प्रूव करना है. ओके, आई एम जस्ट गिविंग यू द हिंट. उसके बेसिस पे आप मुझे सॉल्यूशन बताएंगे. हम क्या करेंगे, कंस्ट्रक्शन करेंगे. ओ से सी डी पे और ए बी पे परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे. ओ से हम परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे ओ एल, और फ्रॉम हियर वी विल ड्रॉ द परपेंडिकुलर ओ एन. तो दिस इज योर कंस्ट्रक्शन. ड्रॉ OL perpendicular AB and OM perpendicular CD. ये हमने perpendiculars draw कर लिए. अब मुझे AB equal to CD show करना है. तो I will show simply that OL is equal to OM. OL और OM किसको represent कर रहे हैं? These are representing the distance of the chord from the center. और हमने ये थ्योरम की हुई है कि इफ द डिस्टेंस ऑफ द कॉर्ड फ्रॉम द सेंटर ऑफ टू कॉर्ड्स आर इक्वल देन द कॉर्ड्स आर इक्वल. कि अगर ये दोनों डिस्टेंसेस जो हैं इक्वल हैं तो कॉर्ड्स क्या होंगे? इक्वल होंगे. इक्वल कॉर्ड्स आर इक्विडिस्टेंट फ्रॉम द सेंटर. तो हम इनको इक्विडिस्टेंट शो कर देंगे फ्रॉम द सेंटर. तो डेफिनेटली उसका कन्वर्स होगा कि अगर कॉर्ड्स इक्विडिस्टेंट हैं फ्रॉम द सेंटर तो कॉर्ड्स विल बी इक्वल.
सो फॉर प्रूविंग दैट आपको दो ट्राइंगल्स जो दिख रही हैं ओ पी एम एंड ओ एल पी, यू आर टू प्रूव दीज ट्राइंगल्स टू बी congruent. एक ट्राइंगल हम लेंगे ये वाली ओ एल पी एंड द सेकेंड वन वी विल टेक दिस. अब इनको हमने प्रूव करना है congruent. हाउ टू डू, यू कैन रेज योर हैंड. आई कैन सी वन हैंड रेज. दिया मैम, इन ट्राइंगल ओ एम पी एंड ट्राइंगल ओ एल पी एंगल वन इज इक्वल टू एंगल टू गिवन. एंगल ओ एम पी इज इक्वल टू ओ एल पी बाय कंस्ट्रक्शन ईच 90. एंड द कॉमन ओ पी इज इक्वल टू ओ पी बाय डबल ए एस रूल. या ओ पी इज इक्वल टू ओ पी. अब यहाँ पे हम दो एंगल्स और एक साइड लेके चल रहे हैं तो बाय ए ए एस कॉन्ग्रुएंसी रूल. बुक में आपका थोड़ा सा डिफरेंट गिवन है. बुक में ये वाला एंगल उन्होंने पहले एंगल सम प्रॉपर्टी से इक्वल शो किया, देन दे हैव टेकन द ट्राइंगल्स टू बी कॉन्ग्रुएंट. हम डायरेक्ट ले रहे हैं. दो एंगल्स हो गए हमारे पास, एक बाय कंस्ट्रक्शन था ईच 90 डिग्री, एक हमें गिवन था, एंड द थर्ड साइड इज द कॉमन वन. तो ए ए एस कॉन्ग्रुएंसी रूल से ट्राइंगल्स ये दोनों आपकी कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगी. AAS congruency rule, yes. OM is equal to OL. Triangle OMP is congruent to triangle OLP. So by CPCT kya ho jayega? OL is equal to OM. Triangles jo hai, kyunki wo congruent hai, to unke corresponding parts are equal. So OL is equal to OM आ गया, यानी कि chords are equidistant from the center. And if the chords are equidistant from the center, then the chords are equal. तो आगे आप mention कर देंगे. OL equal to OM means chords are equidistant from center. And this implies that chords are chord AB is equal to chord CD, and this we are to prove. Last may you know, you are to write down hence proved. So this was your example number 2. If anyone is having any doubt, you can raise your hand. I will unmute and you can get your doubt cleared. Okay, fine. So this was your example number 2, page 178. अब इस chapter के हमारे examples जो हैं वो discuss हो चुके हैं. जो theorem का proof आपने करना है, let us discuss that once again. We are having equal chords of a circle, subtend equal angles at the center. Just a moment, Aditya. Yes, बच्चे. Ma'am, ma'am, can you please explain 10.? 10.9 sorry ma'am. Pardon? Example which one you are asking, bache? Example or question? Theorem. Which ma'am, one? Ma'am, I don't understand. 10.9 and 10.10. 10.9 and 10 theorem only results are there in your syllabus. You need not do these proofs. As these are not there in the syllabus, these are deleted parts from the board side. Only one proof is there. ये बाकी की जो theorems हैं, only उनके जो results की application है that you are to do. Okay? So okay, 10 point जो है हम अब कर रहे हैं, one है theorem equal chords of a circle, subtend equal angles at the center. So it means हमें गिवन क्या क्या है इसमें. इक्वल कॉर्ड्स गिवन है, सर्कल गिवन है नेचुरली, तभी उसमें कॉर्ड्स बनेंगी. सो गिवन में यू विल राइट डाउन वी आर गिवन अ सर्कल विद सेंटर ओ एंड देन कॉर्ड्स ए बी एंड सी डी. आपको मैंने पहले भी जब ये थ्योरम का प्रूफ करवाया था तो मैंने आपको बताया था कि आप कोशिश ये करना कि जो कॉर्ड्स आप ले रहे हो उनका पॉइंट कॉमन ना हो या आपस में आमने सामने भी ना हो, ताकि वो पैरेलल की लुक ना दे. क्योंकि हमने जनरल वे में उसको प्रूव करना होता है,
गलत नहीं होगा बट स्टिल सो इक्वल कॉर्ड्स हो गई हमें ए बी और सी डी एंड वी आर टू प्रूव दैट दीज आर सबटेंड इक्वल एंगल्स एट द सेंटर तो ए बी और सी डी दीज आर इक्वल कॉर्ड्स गिवन हमने शो करना है दैट दीज सबटेंड इक्वल एंगल्स एट द सेंटर यानी कि दिस एंगल इक्वल टू दिस एंगल ए ओ बी वी आर टू प्रूव दैट दिस इज इक्वल टू एंगल सी ओ डी अब क्योंकि जो है सेम सर्कल है तो नेचुरली जो उनके रेडियस होंगे वो इक्वल होंगे कॉर्ड्स हमें इक्वल गिवन है तो ए बी और सी डी इक्वल हो गया गिवन में फर्स्ट पॉइंट अ सर्कल विद सेंटर ओ सेकंड पॉइंट कॉर्ड ए बी इक्वल टू कॉर्ड सी डी टू प्रूफ एंगल ए ओ बी इज इक्वल टू एंगल सी ओ डी सेंटर पे एंगल बन रहा है ए ओ बी इस वाले कॉर्ड से और इस वाले कॉर्ड से बन रहा है सी ओ डी हमें इन दोनों एंगल्स को इक्वल शो करना है प्रूफ में ओ ए ट्राइंगल्स ले लोगे ए ओ बी एंड ट्राइंगल सी ओ डी ओ ए जो है दैट इज इक्वल टू ओ सी ओ बी जो है दैट इज इक्वल टू ओ डी क्योंकि चारों रेडियस को रिप्रेजेंट कर रहे हैं तो चारों आपस में ये इक्वल है ओ ए इज इक्वल टू ओ सी मैंने जो नेम दिया है अकॉर्डिंग टू दैट मैं उसके चल रही हूँ ए ओ बी तो ए के कॉरेस्पॉन्डिंग सी है बी के कॉरेस्पॉन्डिंग डी है सेंटर पे दोनों का ओ हमें शो करना था एंगल का तो सेम आई हैव टेकन एंगल ए ओ बी इक्वल टू एंगल सी ओ डी हम शो कर रहे हैं सो द सेम आई हैव टेकन फॉर द सीक्वेंस मैंने सेम लिया फॉर द ट्राइंगल्स ऑल्सो तो ओ ए के कॉरेस्पॉन्डिंग ओ सी ओ बी के कॉरेस्पॉन्डिंग ओ डी देन थर्ड चीज हमें क्या गिवन है कॉर्ड्स आर इक्वल तो कॉर्ड्स जो है ये इक्वल हो गए ए बी इक्वल टू सी डी हो गया तीन साइड्स हैं ट्राइंगल की तीनों साइड्स आपस में जो है वो कॉन्ग्रुएंट इक्वल हैं तो बाई एस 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 कॉन्ग्रुएंसी ट्राइंगल्स आर कॉन्ग्रुएंट ट्राइंगल्स कॉन्ग्रुएंट हो गए तो obviously their corresponding parts are equal, यानी कि angle AOB is equal to angle COD. First हमने लिया OA, OA के corresponding OC, then OB, OB के corresponding OD. These are the radii of same circle. देन थर्ड हमने लिया ए बी इक्वल टू सी डी ए बी के कॉरेस्पॉन्डिंग सी डी गिवन है ये हमें तो बाई एस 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 कॉन्ग्रुएंसी रूल ट्राइंगल ए ओ बी इज कॉन्ग्रुएंट टू ट्राइंगल सी ओ डी ये मैंने सर्कल इसलिए किया है कि आप पेपर में ऐसे नहीं लिखोगे So, AOB, angle AOB is equal to angle COD by CPCP. Last me, you will write down, hence proved. So, this was your theorem 10.1. Only this theorem you are to do for the proof, jiska aapka paper mein proof aa sakta hai. Rest of the theorems are for motivation. Motivation means their results will be used in solving the questions or proving the other results. So, only 10.1 you are to do from the board side only this proof is there so this we have done rest of the results jo hain wo hamare use honge that aapko wo concepts pata hone chahiye so rest of the proofs you are not supposed to do after this we are starting with the revisions of chapter surface area and volume circles mein se bete aapka jo proof wale questions hain prove that yeah this that वाले काइंड ऑफ क्वेश्चंस जो हैं दैट विल बी फ्रॉम योर एनसीईआरटी ओनली एनसीईआरटी के क्वेश्चंस विद एग्जांपल्स अच्छे से करने हैं उसके बाद जो क्वेश्चंस आते हैं फाइंडिंग द वैल्यू ऑफ एंगल्स वो आपके एक्स्ट्रा आ सकते हैं तो सर्कल्स के एक्स्ट्रा क्वेश्चंस में से जो सिर्फ एंगल्स फाइंड आउट करने वाले हैं जैसे सेंटर पे एंगल गिवन है रिमेनिंग पार्ट पे निकालना है इस टाइप के क्वेश्चंस जिसमें वैल्यूज निकालनी है एंगल्स की वो आपने एक्स्ट्रा करने हैं अदरवाइज जो प्रूफ वाले क्वेश्चंस हैं दैट विल बी फ्रॉम योर बुक ओनली सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम जितना एक्स्ट्रा कर सकते हो करो उसके क्वेश्चंस आपके कहीं से भी आ सकते हैं एनसीईआरटी विद एग्जांपल्स प्लस एनसीईआरटी एग्जाम्पलर आपने करनी ही करनी है फॉर द 10th चैप्टर यू कैन डू द
extra questions of finding the value of angles from your exemplar. That kind of questions will be followed. Kind of questions means types wahi rahengi, values can change. So we are starting with the revision of chapter 13, surface area and volume. Book ka abhi main revise nahi karwa rahi hu. I'm going for the extra questions of this chapter. Question number one, you can write down the statement. The length, breadth and height of a cuboid hume given hai. Length, breadth and height of a cuboid are 8 centimeters, 6 centimeters and 4 centimeters respectively. Again, since the word respectively is there, respectively word kyunki beech mein aa gaya, so it means pehle wala pehle wali value lega, दूसरे वाला दूसरी वाली वैल्यू लेगा और तीसरे वाला तीसरी वाली वैल्यू लेगा. बिकॉज रिस्पेक्टिवली इज गिवन देयर एंड व्हाट यू आर टू फाइंड आउट, फाइंड द फाइंड इट्स डायगोनल. हमें एक क्यूबॉइड गिवन है, वी आर टू फाइंड इट्स डायगोनल. सेम क्वेश्चन आपका जो है. Yes, Ashmit. Ma'am, circles chapter में से ma'am examples कौन सी करनी है? बेटे 2, 3, 4, 5, 6 only these examples are there. 10 point okay. एक तो जो अभी हमने किया है second example, उसके बाद 10.5 में जो हमने कल किए थे 3, 4, 5, 6 ही है. Examples ही यही हैं इसमें, बाकी सब theorems हैं. Theorems में से सिर्फ 10.1 वाली जो अभी हमने की थी that you are to do. Okay? Yes, ma'am. Thank you, ma'am. अब इसमें देखो हमें length, breadth and height given है, 8 centimeter, 6 centimeter, 4 centimeter respectively आ गया. तो it means length जो है that you are to take as 8 centimeter, breadth you are to take as 6 centimeter, height you are to take as 4 centimeter. और निकालना क्या है हमने, diagonal निकालना है. Diagonal का मतलब like if you are sitting in one room. अब जिस रूम में आप बैठे हो उसमें क्या करना है, आपने ओपोजिट वॉल्स लो, एक वॉल का टॉप लोगे, ओपोजिट वॉल का दूसरी साइड का बॉटम लोगे. तो जब आप इसको ज्वाइन कर दोगे तो दैट विल बी द डायगोनल. जस्ट अ मोमेंट, जस्ट गिव. जैसे अगर मैं इस चौक बॉक्स को कंसीडर करूं एज अ रूम, तो ये रूम हो गया बीच में, तो इधर वाला जो टॉप है अगर मैं इसको ज्वाइन कर दूं यहाँ वाले बॉटम के साथ, तो ये जो बीच में आपकी इस तरीके से जो टिल्टेड रॉड आएगी दैट विल बी द डायगोनल. तो हमें ये निकालना है डायगोनल. अब अगर इसको मैं देखूं तो थ्री डायमेंशनल वे में ये एक तरह से उसका क्या बन रहा है, दिस इज अ, जैसे टू डायमेंशन में हम लेके चलते थे राइट ट्राइंगल का वो हाइपो बन रहा होता था, तो थ्री डायमेंशनल के केस में हम उसको वैसे हाइपो नहीं कहेंगे, डायगोनल वर्ड ही हम यूज करते हैं क्योंकि ओपोजिट वर्टिसेस को ज्वाइन करके वो बना है. तो लेमैन की लैंग्वेज में हम कह सकते हैं कि क्यूबॉइड का हम क्या निकाल रहे हैं. क्यूबॉइड को अगर मैं एज अ राइट ट्राइंगल ट्रीट कर रही हूँ, एज अ टू डायमेंशनल फिगर ट्रीट कर रही हूँ, तो मुझे उसका हाइपो निकालना है. हाइपो निकालने के लिए हम क्या करते थे, जो हमारी दो साइड्स होती थी, जिस जो निकालनी है उसको छोड़ दो, बाकी वाली दो साइड्स के हम क्या करते थे, स्क्वायर्स का सम अंडर द रूट ले लेते थे. हम क्या करते थे, एच स्क्वायर इक्वल टू पी स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर. तो एच निकालना है तो क्या हो जाता था, पी स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर. अब सेम वे में क्योंकि अब यहाँ पे डायमेंशन हमारी थ्री हो गई, तो हम क्या करेंगे, अगर मुझे डायगोनल निकालना है उसका तो दैट विल बी डायमेंशन थ्री है, तो तीनों डायमेंशन के स्क्वायर उनका सम अंडर द रूट. यहाँ पे डायमेंशन टू थी, दोनों डायमेंशन के स्क्वायर का सम अंडर द रूट. अब थ्री डायमेंशन हो गई तो तीनों डायमेंशन के स्क्वायर का सम अंडर द रूट. एल है आपके पास, बी है आपके पास, एच है आपके पास, तो डायगोनल विल बी गिवन बाय रूट एल स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस एच स्क्वायर. पुट द वैल्यूज एंड गेट योर आंसर.
So this is 64 plus 36 plus 16, that is 116. So diagonal आ गया. चाहे आप इसको अगर further देख सकते हो, simplify हो रहा है तो you can do. So 2√29 you can write down, or you can write down 116. Centimeters में है सब units आपकी, so this will also be in centimeters. So 2√29 or you can write down √116. बाकी सभी यूनिट्स सेंटीमीटर में हैं तो सेंटीमीटर में ले ली. वैसे मैंने जो है यूनिट्स गलत लिख दी हैं, क्योंकि अगर ये रूम के शेप हम लेते तो मीटर में होना था, बट क्योंकि क्यूबॉइड वर्ड है तो दिस वन इज फाइन. अगर मैंने वहां रूम लिखा होता तो इट वुड हैव बीन इन मीटर्स. क्यूबॉइड के केस में दिस विल गो. सो व्हेनेवर यू आर हैविंग अ क्यूबॉइड शेप, यू आर टू फाइंड आउट इट्स डायगोनल. क्यूब भी है, देन ऑल्सो इफ यू आर टू फाइंड आउट इट्स डायगनल, आपने क्या करना है, जो थ्री डायमेंशन आपको गिवन है उनके स्क्वेयर्स को एड करके रूट ले लो. इन केस अगर ये क्यूब होता तो क्यूब के केस में, क्योंकि तीनों डायमेंशन आपकी सेम होती है, तो तीनों डायमेंशन सेम मीन्स ए स्क्वेयर प्लस ए स्क्वेयर प्लस ए स्क्वेयर, यानी कि दिस इज 3a² अंडर द रूट, और वी कैन से a root 3, या आप ऐसे भी ले सकते हो root 3 into 5. तो ये फॉर्मूले जो हैं अपनी बुक में ही लिख लो. फाइंडिंग डायगनल ऑफ अ क्यूबॉइड दैट इज गिवन बाय l square प्लस b square प्लस h square. डायगनल ऑफ अ क्यूब इज root 3 टाइम्स इट्स साइड. डायगनल ऑफ क्यूबॉइड इज root l square प्लस b square प्लस h square. And the diagonal of cube is given by root 3 times its side. उसके बाद length, breadth and height of a room same है, 864 meter में ले लेते हैं इसको हम, क्योंकि room word आ गया यहाँ पे. Length, breadth and height of a room are 8 meter, 6 meter and 4 meter respectively. Find the area of four walls. अब four walls जहां पे आ जाते हैं, that is find the area of four walls. Four walls means we are talking about the lateral surface area. तो lateral surface area का आपको formula पता है, तो formula लगाओ and quickly tell me the answer. Area of four walls जो है that is equal to lateral surface area. Yes, Diya. 112 meter square. Okay, Ramneek. Ma'am, same 112 meter square. Okay, fine. So area of four walls that is 2 into l plus b into h. यहाँ small कर लो, अगर वहाँ small लिखा है तो. So put the values and get your answer. So check the calculations. Check the calculations. मैंने यहाँ calculations में mistake की है. 14 into 4, 56. Is this? So this is 112 meters square. So I hope this one is clear. So जहां पे भी area of four walls आ गया means perimeter into height. Now the next question. अच्छा, सेम क्वेश्चन जो है ये इस तरीके से भी आ सकता है. लेंथ, ब्रेथ एंड हाइट ऑफ अ रूम आर 8 सेंटीमीटर. वैल्यूज चेंज हो सकती हैं, 8 मीटर, 6 मीटर, 4 मीटर रिस्पेक्टिवली. फाइंड द लेंथ ऑफ द लॉन्गेस्ट रॉड. फाइंड द लेंथ ऑफ द लॉन्गेस्ट रॉड दैट कैन बी प्लेस्ड
that can be placed in the room, that can be placed in the room. So longest rod jo hai, that can be placed along its diagonal. So same cheez diagonal aapne nikalna hai, L square plus B square plus H square under the root. Diya, do you want to ask something? Ma'am, no answer under root 116. For this one? Yes, ma'am. Yeah, that is okay. So you can see ki ek hi formula aapka अलग अलग तरह से क्वेश्चन की फॉर्म चेंज होके जो है वो आ सकता है. यस धीरेन, 10.77. हां जी, 10.77. 10.77. यस, दैट वन इज ओके. डेसिमल्स में आप निकाल सकते हो इन केस लाइक इफ यू आर हैविंग द लैक ऑफ टाइम, तो यू कैन लीव दैट आल्सो. नाउ मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट वन. अब देखो हमें क्या गिवन है यहाँ पे. If the length of the diagonal of a cube is 6√3 cm. अब हमें यहाँ पे क्या given है? Length of the diagonal of a cube given है 6√3. Find the length of the edge of the cube. If the length of the diagonal of a cube is 6√3 cm, then find the edge of the cube. So length of diagonal of cube मुझे given है 6√3 and I have to find out the side of cube. So formula is written, diagonal of a cube is given by √3 into side, length of diagonal यानी कि √3 into side. So this is given to be 6√3. अब ये √3, ये √3 कैंसल आउट हो गया, तो साइड कितनी रह गई हमारे पास 6 cm. तो जब आपको लेंथ जो है डायगनल की गिवन है ऑफ अ क्यूब, तो आपने क्या करना है, उसको सिंपली √3 से डिवाइड कर देना है, तो यू विल गेट द साइड ऑफ द क्यूब. अब ये क्वेश्चन थोड़ा सा ध्यान से करना, थोड़ा सा अलग है. सम ऑफ लेंथ ब्रेथ एंड हाइट ऑफ क्यूबॉइड इज 20 cm. अब मुझे लेंथ ब्रेथ हाइट का सम गिवन है, ठीक है. सम ऑफ लेंथ ब्रेथ एंड हाइट ऑफ अ क्यूबॉइड इज 20 cm. Length, breadth, and height of a cuboid is 20 cm. अब मुझे length, breadth और height जो है वो अलग से नहीं given है, sum given है उसका. And length of its diagonal is 12 cm. Length of its diagonal is 12 cm. What I have to find out? Find the surface area of the cuboid. Find the surface area of cuboid. सबसे पहली चीज जो आपने इसमें ये देखनी है कि सरफेस एरिया के आगे कोई वर्ड नहीं है, इट मीन्स वी आर टू फाइंड द टोटल सरफेस एरिया. तो टोटल सरफेस एरिया का हमें फॉर्मूला पता है, दैट इज ट्वाइस एल बी प्लस बी एच प्लस एच एल. आज तो फॉर्मूले मैं बता रही हूं, कल तक रिवाइज कर लेना, टुमारो यू विल टेल मी. सो दिस इज 2 × LB + BH + HL. अब देखो गिवन क्या है मुझे, सम ऑफ लेंथ ब्रेथ एंड हाइट. तो लेंथ को L मान लेते हैं, ब्रेथ B एंड हाइट. Let me quickly finish this. अब L, B और C, इन तीनों का सम मुझे गिवन है,
एल पी और एच, मैंने सी ले लिया, एच ले लो. दिस इज गिवन टू बी 20. और एल स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस एच स्क्वायर अंडर द रूट, दिस इज गिवन टू बी 20. डायगनल की लेंथ कितनी गिवन थी? 12. सो दिस इज 12. यानी कि यहां से मेरे पास क्या आ गया, एल स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस एच स्क्वायर की वैल्यू आ गई 144. अब यहाँ पे क्या है मेरे पास, एल प्लस बी प्लस एच, निकालना क्या है मुझे, ट्वाइस ऑफ एल बी प्लस बी एच प्लस एच एल. यानी कि यहाँ हम क्या करेंगे, स्क्वायरिंग बोथ साइड्स. अब यहाँ पे फॉर्मूला लगा दो, ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस सी स्क्वायर प्लस टू ए बी प्लस बी सी प्लस सी ए, दिस इज इक्वल टू 20 स्क्वायर हो गया 400. इसकी वैल्यू हमें पता है दैट इज 144. तो सिंप्लीफाई करके ये वैल्यू हमने निकालनी थी, सो यू विल गेट योर आंसर. अब यहाँ एक चीज का ध्यान रखना है, टू से डिवाइड नहीं करोगे क्योंकि ये पूरा जो है आपका, दिस इज रिप्रेजेंटिंग द सर्फेस एरिया. तो डिफरेंस जो है दैट विल गिव यू द आंसर, क्योंकि सरफेस एरिया है तो सेंटीमीटर स्क्वायर में आपकी यूनिट्स आएंगी, ये ध्यान रखना. सो दिस यू आर टू कंप्लीट. इन केस इसको ट्राई कर लेना एक बार फिर से. इफ यू विल बी हैविंग एनी डाउट तो वी विल डिस्कस दिस टुमारो. आई एम गिविंग यू द ऑप्शन टू अनम्यूट इफ एनीवन इज हैविंग एनी डाउट.